सब स्क्रीन रिकॉर्डिंग कर ले। सुना, सब स्क्रीन रिकॉर्ड करेंगे। मेरी आवाज बड़ी प्यारी यार है तेरे तू की सुना। बात मेरे को और नहीं गया ओए पूरा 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 कर यार, मजा आ रहा है। मैं तेनू समझा मैनू माफ कर दियो चांदी मेरे बस मैनू खान साहब ना बनाओ मैनू डोगर नहीं रहने दियो उसको नहीं पता। ओए तो मेरे आंसू निकल आ रहे हैं। ये बात सुन, उसको दोबारा खत्म कर दे, उसको क्रॉस कर दे, वो इस फाइट को खत्म कर दे। नहीं हुआ, दोबारा क्लिक कर, इनहांस पे क्लिक कर, इनहांस पे क्लिक कर, फिर वॉइस इफेक्ट पे जा। वॉइस इफेक्ट पे जाके नन पे क्लिक कर, नन पे क्लिक कर, नन पे वॉइस इफेक्ट खोल के नन पे क्लिक, जो सबसे पहला है नन, NONE। की आ रहे हैं ने क्या खोला? वॉइस इफेक्ट खोला, वॉइस इफेक्ट बैक पे जा, वॉइस इफेक्ट खोलना है, बैक जा। हाँ, सबसे पहला होगा नन, नन पे क्लिक कर, नन पे कर दिया, क्लिक कर दे, दोबारा कर नन पे। नहीं हुआ, तू कौन से क्लिक करवा रहा है मुझे? क्लिक करा रहा है, हो गया, नहीं हुआ, हो गया, मेरी वॉइस ओवर आ रही है अभी भी। गोल गोल शेप आ गया। ओए यार नन पे क्लिक करना। मैं हूं तेन मैं जाता मैं किंदे जा क्लिक करना, चुप कर जा, चुप कर जा, जिਵੇਂ ਬਾਬੇ ਬੋਲਦੇ ਨੇ। क्या तू मेरा चेहरा नहीं कर यार तुम जिसके बाद